कीवा कफ सिरप एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसमें वसाका, मुलेठी, कांताकारी, लसूदी, भ्रांगी, हंसराज, काइफल जैसी प्राकृतिक जड़ी बूटियों का मिश्रण शामिल है जो सर्दी, खांसी, गले में खराश, फ्लू आदि के इलाज के लिए जाना जाता है। कीवा कफ सिरप में बाकी कफ सिरप्स के जैसा कोई ऐसा पदार्थ नहीं है जिससे आपको नींद आती है। पारंपरिक विधि से तैयार कीवा कफ सिरप एक एलर्जी विरोधक है। केवा कोल्ड एंड कफ सिरप जो कसे खांसी और जुकाम की लगाम।